हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल यादव मेडिकल क्लासेस में आपका स्वागत है। तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें और कोई भी दवा लेने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें ताकि कोई भी तरह का साइड इफ़ेक्ट्स ना हो। आज हम बताने वाले हैं वुपिंग कफ के बारे में। काली खांसी क्या होता है, ये कैसे वो बच्चों में हो जाती है, इसका एक बेस्ट ट्रीटमेंट है। कुछ सिरप है, ड्रॉप एजिड करके 100 या 200 mg का आता है एजिथ्रोमाइसिन। रोज़ाना 2.5 ml सुबह शाम दें। एक सिरप एम्ब्रोडिल डी 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम देनी है। एक ड्रॉप आता है बेटनासोल का, बेटामिथोसोन इसका कंपोजिशन है 2.5 ml, रोज़ाना एक बार दें। अगर ये देते हैं तो टाइम से तो ये काली खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। थैंक यू।